मेरे मन में एक कविता तब आया जब ब्लू ड्राम की घटना घटी और हिमाचल में ले जा करके शादी के तुरंत बाद जो है वो जो कत्ल हुआ। और बहुत से ऐसे भी हमारे समाज में हैं जो बहुत ज़्यादा मित्रता करके उसको एक काली नागिन के तरह किस तरह से डस लेते हैं, वैसे पुरुष भी होते हैं। ये किसी वर्ग विशेष के लिए नहीं है, यह कविता एक रूपक मात्र उसको टूटी फूटी भाषा में अपना बता देता हूँ। दिखने में वह काली थी, दिखने में वह काली थी, रखी बिस्की थैली थी। दिखने में वह काली थी, रखी बिस्की थैली थी। वह कोई और नहीं, वह कोई और नहीं, इच्छाधारी नागिन। हंसी थी या फुफकार। मुस्कान जिस तरह से देख करके और उसमें आदमी क्या से क्या हो जाता है। हंसी थी या फुफकार, फर्क समझ में तब आया, पहले तो समझ में आया नहीं। हंसी थी या फुफकार, फर्क समझ में तब आया, जब दांत गड़े थे मांस में, जब दांत गड़े थे मांस में और जहर में सौ तक छाया। पहले तो बड़ा सुंदर लगता था, लेकिन जब उसकी दांत गड़ी थी नस में तो उसके बाद में समझ में आ गया। वह आई थी मुस्कान ओढ़े, वह आई थी मुस्कान ओढ़े, आंखों में गंगा सा जल। वह आई थी मुस्कान ओढ़े, आंखों में गंगा सा जल। निर्दोष ने समझा ममता है, निर्दोष ने समझा ममता है, पर भीतर था विष का छल। न कोई अपराध, अब उस निर्दोष का क्या, न कोई अपराध न कोई दोष, फिर भी दंश का कारण बना। न कोई अपराध न कोई दोष, फिर भी दंश का कारण बना। विश्वास को ही उसने चुना और उसी क्षण काट दिया। नागिन ने कहा यह खेल है। जब ये सब हो गया तो नागिन ने कहा यह खेल है, समाज ने कहा संयोग। नागिन ने कहा यह खेल है, समाज ने कहा संयोग। पर वियोग में तरफता रहा, निर्दोष का निष्ठा का वह तो निष्ठावान था। पर वियोग में तरफता रहा, निर्दोष का निष्ठा का रोग। जहर सिर्फ दांतों में नहीं, उसके दांतों में ही सिर्फ जहर नहीं था। जहर सिर्फ दांतों में नहीं, वह नियत में पलता था। जब प्रेम का मुखौटा पहन धोखा धीरे धीरे बढ़ता था। पहले तो समझा नहीं कि भाई किस तरह से वो समझ रहा था कि प्रेम बढ़ रहा है, वहां तो धोखा बढ़ रहा था। निर्दोष गिरा पर सवाल खड़ा, निर्दोष तो गिर गया, निर्दोष गिरा पर सवाल खड़ा। कसूर किसका माना जाए, जो नागिन बनकर काटे या जो आंख मूंद भरोसा। जी धन्यवाद।